ये देख रहे हो अमन भाई रेडी होता हुआ ये स्वागत है आप सब लोगों का गाइस। तो आज हम आ चुके हैं 13वें दिन में, अपने 100वें चैलेंज के आ चुका है हमारा 13वां दिन। तो लगातार हमारे दिन पे दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता जा रहा है। तो आप सभी लोगों को दिख रहा होगा कि आज थोड़े बाल बाल ऐसे हो रहे हैं। तो नहाया तो हूँ नहीं मैं आज, तो क्योंकि सुबह से काम में लगा पड़ा हूँ। सुबह 12 बजे तो मैं उठा, तो अब काम में लगने के बाद अब फ्री हुआ, खाना वाना खाया, तो मैं चल रहा हूँ अब जिम। तो जिम के आने के बाद नहाएंगे तो और ज़्यादा सुकून मिलता है, आप सभी लोगों को पता होगा। तो चलते हैं अब जिम और करते हैं। तो भाई हमने देखा होगा उस दिन 150 किलो वजन 17 साल का लड़का आज उठा रहा है भाई साहब। कितना 1 2 3 4 5 6 7 7 और 5 7.5 और 25 90 90 95 आज सनी भाई उठा रहा 95 वन साइडेड। भाई रेडी हो तो वो सनी भाई कमाल कर रहा बंदन। ये देख रहे हो अमन भाई रेडी होता हुआ ये बहुत सुंदर मौज का भैया
आज बहुत सारे पेट बोल गया आज तो पेट की बीमारी है ज़्यादा पेट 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 इंस्टाग्राम पर देखिए तो पेट की तो बात करेगी पेट की बीमारी है बाइसेप्स बीमारी है तो भाई अब बहुत थकान सी लग रही है कल ज़्यादा ही भारी खाना खा लिया था देखते क्या होगा दवाई खा के देखो आज कर लिए बहुत सारी एक्सरसाइज तो अब चलते हैं घर की और तो आज भाई तो थकान बहुत हो चुकी है हमें अब मिलते हैं अगले दिन। आज था हमारा 13वां दिन कल हमारा 14वां दिन। कल पूरी कोशिश रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सरसाइज मारें तो चलते हैं मिलते हैं ब्लॉग में। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय।